मध्य प्रदेश में 12 से भी ज़्यादा बच्चों की मौत हुई है कफ सिरप पीने से। हाँ, वही कफ सिरप जो हम हमारा जब भी गला ख़राब होता है तब पीते हैं। तो चलिए जानते हैं उन बच्चों की मौत कैसे हुई है, उस कफ सिरप के अंदर क्या था, उस कफ सिरप की कंपनी का नाम क्या है, और फिर उसके बाद हमारे इंडियन हेल्थ काउंसिल में उस पर रिस्पॉन्स क्या दिया है। जब मध्य प्रदेश में 12 से भी ज़्यादा बच्चों की मौत एक कॉमन कफ सिरप पीने से हुई, तब ऑफिशियल्स ने उनके पीने के पानी से लेके मॉस्किटोज़ तक का सब में जांच की। तब एक डरावना सच पता चला कि बच्चों की मौत हुई है किडनी फेलियर की वजह से। कुछ हफ्तों बाद जब चेन्नई के लैब टेस्ट के रिजल्ट्स वापस आए, तब पता चला कि उस कफ सिरप में 48.6% डाईइथिलीन ग्लाइकॉल था, जिसका गवर्नमेंट ने परमिसिबल यूज़ सिर्फ 0.1% तक का ही दिया है। तो ये डाईइथिलीन ग्लाइकॉल बेसिकली है क्या? ये एक इंडस्ट्रियल टॉक्सिक सॉल्वेंट है जिसकी वजह से अक्यूट किडनी फेलियर होती है छोटे बच्चों में। तो ये जो सिरप है जो छोटे बच्चों को दी गई थी उसका नाम है कोल्ड्रिप सिरप, जो एक तमिलनाडु बेस्ड फार्मास्यूटिकल कंपनी मैन्युफैक्चर करती है, श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स करके। फ़िलहाल के लिए उसके ओनर को अरेस्ट किया गया है। इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च ने डॉक्टर्स से 4 साल से छोटे बच्चों को कफ सिरप प्रेस्क्राइब करने के लिए अवॉइड करने के लिए कहा है, बिकॉज एक्सपर्ट्स का ऐसा मानना है कि छोटे बच्चों का कफ सेल्फ लिमिटिंग होता है, यानी कि उनकी इम्यूनिटी स्ट्रांग होने के कारण उनका कफ खुद ब खुद ठीक हो जाता है। तो थैंक यू, और ऐसा मोर वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक, कमेंट और शेयर कीजिए।